मालेगाव द्याने नवकिरण सायर्जिंग कुसुंबा रोड कलीम दिलावर पेट्रोल पंपा जवळ मालेगाव येथे ट्रक आणि मोटारसायकलच्या अपघातात एका निष्पाप तरुणाचा जागीच मृत्यू झाला आहे भरधाव ट्रक क्रमांक जी जे सत्तावीस पी जी एक शून्य तेराने ने मोटारसायकल क्रमांक एम एच एक्केचाळीस बी बी एक्केचाळीस शून्य सहा ला जबर धडक दिली या अपघातात तरुणाचा जागीच मृत्यू झाला अपघातात मृत्यू झालेल्या तरुणाचे नाव जितेंद्र शिवराम राहणार प्रेरणा सोसायटी पीडब्ल्यू डी ऑफिस जवळ मालेगाव कॅम्प असे आहे अपघात एवढा भयानक झाला की, या तरुणांच्या शरीराचे दोन तुकडे झाले अपघात होताच परिसरातील स्थानिक नागरिक सामाजिक कार्यकर्ते शफीक शेख शफीक अँटी यांनी घटनास्थळावर मदत कार्य केले राजेंद्र शिवराम बहरे घर पे मालूम नहीं होगा कि मर गया सारे बोल दिया है आज माझा मोठा भाऊ जितेंद्र शिवराम ऐरे याचा कुसुंबा रस्त्यावर ॲक्सिडेंट झाला आमच्या घरातील सर्व करता धरता तोच होता पूर्ण घराची जबाबदारी त्याचीच होती आज आमचा आधार हरवला आहे आणि हे सर्व ते खराब रस्ते आणि त्या ड्रायवरच्या चुकीमुळे झालेले नाम आज बरोस जुमा कुसुंबा रोड के ऊपर नौकिरण सैजिंग के सामने आंबेडकर नगर के पास नायरा पेट्रोल पंप के बिलकुल सामने एक हादसा पेश आया इस हादसे के अंदर जितेंदर नामी जिनकी उमर सत्तावीस साल थी सत सत सतहत्तर सेवन उम्र थी उसकी उनकी, उनका वहाँ पर ट्रक के नीचे जद में आने की वजह से जान चली गई ये हादसा इतना बड़ा था हम लोग बता नहीं सकते मालेगांव शहर के अंदर कुसुम्बा रोड के ऊपर आए दिन तकरीबन पाँच सात लोग साल भर में मर रहे हैं लेकिन कोई भी सुनने सुनवाई हम लोगों की नहीं हो रही है हमारे शहर का प्रशासन शासन गूंगा बहरा सब हो चुका है हम लोगों ने कई मरतबा लेटर लगाया लेटर लगाने के बाद कई मरतबा हम लोगों ने कम्प्लेन दी कि इस तरीके के हादसा मालेगाँव शहर में पेश आ रहे तो आप लोग इसके ऊपर रोक लगाओ लेकिन कोई रोक लगाने तैयार नहीं इधर मनमाल चौपुल्ली से तीन सौ रुपये लेकर गाड़ी छोड़ दी जाती है और उधर डोंगराले के पास से तीन सौ रुपये लेकर गाड़ी छोड़ दी जाती है ये तीन तीन सौ रुपये की वजह से और वो टोल नाके की वजह से लोगों की जाने जा रही हैं आज इनके घर में कमाने वाला जो बच्चा था जो आदमी था कमाने वाला आज वो उनके घर से चला गया उनके घर वालों को उनके छोटे छोटे बच्चों को भी पता नहीं होगा कि हमारा बाप इस दुनिया से चला गया है कम से कम अगर आप लोग अपने तीन सौ रुपये का सोचते हो तो इनके मासूम बच्चों का सोचो कि इनके मासूम बच्चों का क्या होगा आगे अगर किसी की जान जा रही है तो हमारे प्रशासन का काम है कि उसके ऊपर ध्यान दे मालेगांव शहर में कुसुम्बा रोड से लेकर अपना नौकिरण साइजिंग से लेकर नए बस स्टैंड तक दोनों तरफ इतनी ट्रैफिक रहती है किराना दुकान बोलो या दुकानदार बोलो उनकी दुकानों के सामने होटलों के सामने लोग गाड़ी पे गाड़ी कुर्सी लगी रहती कुर्सी के सामने गाड़ी लगी रहती ये गाड़ियों की वजह से और ज़्यादा ट्रैफिक होती ना ट्रक सही तरीके से गुजर पाता उधर से और ना मोटरसाइकिल ना रिक्शा गुजर पाती इतने मतलब मामला होने के बावजूद भी कॉरपोरेशन के अधिकारियों का काम है कि यार कम से कम आने के बाद वहाँ जितना भी रोड के ऊपर अतिक्रमण है ये अतिक्रमण को खाली करे और ट्रैफिक डिपार्टमेंट के पीआई साहब का ये काम है कि यार कम से कम जो गाड़ियाँ लगी है उन लोगों को मेमू दे और वो रोड को साफ़ करे अगर कोई हादसा होता हमारे जैसे सोशल वर्कर बोलो सियासी लोग बोलो आकर हम लोग हमारे हिसाब से बोल देते एक दो दिन मामला हल होता लेकिन एक दो दिन के बाद वापस से वही काम हो जाता हम लोगों ने आज वहाँ धरना आंदोलन दिया वरिष्ठ अधिकारी हमारे शहर के जो एसपी साहब और डीवा साहब इन लोगों के बोलने पे हम लोग आज उठ गए लेकिन हम लोग ये निवेदन जारी रखेंगे और इसके ऊपर हम लोग रेगुलर धरना आंदोलन करते रहेंगे अगर ये मामला बंद नहीं हुआ तो हम लोग एक भी ट्रक अब कुसुम्बा रोड से गुजरने नहीं देंगे अच्छा और हुआ हादसा आज बरोस जुमा के दिन साढ़े दस बजे सुबह नायरा पेट्रोल पंप के बिल्कुल सामने अंबेडकर नगर के पास ये हादसा हुआ और हादसे के अंदर जो हम लोगों ने मैंने ही वहाँ से लाश को उठाया डेड बॉडी को मैंने ही उठाया जब हम लोग वहाँ पहुँचे तो उसको अगले टायर में आया हुआ था चौदह टायर चौदह टायर का गाड़ी था वो गाड़ी भी वहाँ से निकाल कर हम लोगों ने किनारे लगाया हमने पुलिस डिपार्टमेंट की वहाँ पर मदद की कानून की हेल्प की हम लोगों ने कि यार हम लोगों ने कानून को हाथ में नहीं लिया लेकिन पब्लिक इतनी भड़की हुई थी अगर पब्लिक को कंट्रोल नहीं किया जाता तो आज कुसुम्बा रोड के ऊपर कोई बड़ा हादसा और हो होता था लेकिन फिर भी हमने कानून को हाथ में नहीं लिया हमने हर तरीके से कानून की हेल्प की वहाँ पर और गाड़ी मैं खुद चला किनारे वहाँ से हटाया और ट्राफिक का निज़ाम हम लोगों ने दुरुस्त किया अगर पब्लिक इतना आपको सहकारी कर रही है तो डिपार्टमेंट का भी काम है कि यार वो कोई भी तरीके से ट्रक आने जाने के लिए रोक लगाए एक्सीडेंट आमचा मित्र महेंद्र माझा बंधू लहान बंधू याच्या मोठ्या भावाचा जो ॲक्सिडेंट झाला म्हणजे मानलेला बंधू याच्या मोठ्या भावाचा जो ॲक्सिडेंट झाला तो कुटुंबाचा करता धरता होता सर्व कुटुंब त्याच्यावर अवलंबून होतं त्याला दोन मुलं आहेत एक मुलगा थोडंसं त्याच्यामध्ये कानाने अपंगत्व आहे तर ह्या कुटुंबावर आज मोठी शोककाळा पसरलेली आहे तर माझं स्थानिक इथले जे पोर्सिक म्हणजे राजकीय पुढारी वगैरे कोणी असतील तर यांच्या माध्यमातून किंवा सरकारला माझं असं निवे नम्र निवेदन राहील की या कुटुंबावर मोठा आघात झालेला आहे त्याच्या कुटुंबाला शासकीय सेवेमध्ये जर आपल्याला त्याच्या शैक्षणिक पात्रतेप्रमाणे कुठे समावेशन करता येईल आणि अशा कुटुंबाला आधार मिळाला तर आम्ही सरकारचे नक्कीच कृतज्ञ राहू तर मुख्यमंत्री साहेबांना माझे निवेदन असेल या माध्यमातून या चॅनलच्या माध्यमातून त्यांनी या कुटुंबाचा सहानुभूतीपूर्वक विचार कुटुंबा करावा आणि आम्हाला कुठेतरी आधार देण्याचा त्या कुटुंबाला आधार देण्याचा प्रयत्न करावा म्हणजे कुठेतरी माणूस की जागृत आहे किंवा सरकार आपल्या पाठीशी उभा आहे वा अशा नाजूक प्रसंगांना जी आता ही घटना म्हणजे जी पोकळी कधीही भरून निघणार नाही असा हा या कुटुंबावर आधार आग आघात झालेला आहे तर या माध्यमातून जर मदत झाली सरकारला मुख्यमंत्री साहेबांना माझी विनंती असेल तर त्यांनी या ठिकाणी मदत करावी या कुटुंबाचं पुढची जी जबाबदारी याला काही ना काही कोणत्या ना कोणत्या स्वरूपात त्याच्या कुटुंबातील जो मोठा मुलगा असेल त्याच्या शैक्षणिक पातळीप्रमाणे त्याला कुठेतरी समावेशन करावं अशी माझी विनंती असेल या माध्यमातून